सो आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। मैं हूँ बुशरा शफीक और आज हम बनाने जा रहे हैं पुलाव। और पुलाव की स्पेशल रेसिपी है जो मेरी सिस्टर बनाएंगी। सो हमने चीज़ें काट के रख दी हैं। ये टमाटर और मिर्चें हैं और इधर हम ले रहे हैं गाजर और मटर एंड गोभी। सो हमारे साथ ये सारी चीज़ें हम ऐड करेंगे और साथ में प्याज भी है। और अब देखते हैं कि हम इसको बनाएंगे कैसे। सो हमने रख दिया है पतीला और अब इसके अंदर हम डालेंगे ऑयल एंड ऑयल हम डालेंगे थोड़ा सा। मिर्च पाउडर एंड दिस इज यस ये मसाले हैं मुख्तलिफ जिसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, सौंफ और काली मिर्च और दालचीनी एक्सेट्रा।